नमस्ते जेवीएन, मैं डॉक्टर विनोद कुमार स्वामी, एसोसिएट प्रोफेसर इन कुमारवर्त। आज हम बात करने वाले हैं, एक बच्चा है हमारे साथ में जो कि वूपिंग कफ से ग्रसित है, कुकर खांसी है। और ये जो बच्चा आप देख रहे हैं, इस बच्चे को लगभग 6 दिन से खांसी आ रही है। खांसी का जो पैटर्न है एकदम वूपिंग कफ जैसा है, वूप साउंड इसमें निकल के आ रही है। साथ में इस बच्चे को 5-6 दिन से हल्का बुखार भी है और इवनिंग होते होते जो है फीवर उसका बढ़ जाता है। खांसते खांसते जो बच्चा है बार बार वोमिटिंग भी कर रहा है, जैसा कि गार्जियन बता रहे हैं कि बच्चा 2-3 बार दिन में वोमिटिंग कर देता है। और इस बच्चे की हम डायग्नोसिस करने की कोशिश करते हैं। बच्चे के जो लंग साउंड है उसकी भी हम बात करते हैं। बड़ा गहरी सांस लो, सांस लो, शाबाश, सांस लो, ऐसे लो। हाँ, बहुत अच्छे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हम बच्चे की जो है लंग साउंड सुनने की कोशिश कर रहे हैं। लंग्स में जो है अभी कोई व्हीजिंग साउंड हमें नहीं सुनाई दे रही हैं। बाकी चेस्ट एग्जामिनेशन और करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो बच्चा है 5-7 दिन से इस डिजीज से ग्रसित है, धीरे धीरे डल होता जा रहा है। तो चेस्ट जो है अभी भी क्लियर है, किसी भी प्रकार का कोई स्फुटम नहीं है। लेकिन जैसे हम इसमें और भी देखें तो बच्चे की जो है टेम्परेचर हम नोट करते हैं। बेटा इसको जीभ के नीचे लगाओ, जीभ के नीचे ले लो। हाँ शाबाश, जीभ के ऐसे नीचे, ऐसे करो ऊपर, जीभ को ऊपर, जीभ के नीचे लगाओ। हाँ बस, मुंह बंद कर लो, मुंह बंद कर लो, बस ऐसे पकड़ के रखो, बस मुंह को बंद रखो, बस शाबाश। हाँ हाथ लगा लो, आप पर देखो। जिन बच्चों को जनरली वैक्सीनेशन नहीं हो पाता है, जनरली हमारे बच्चों को जो है डीपीटी का वैक्सीन लगता है। डीपीटी का जो वैक्सीन है 6, 10 और 14 वीक्स को लगाया जाता है। तो उसके बाद में इसकी जो बूस्टर डोज रहती है 15 से 18। तो इस बच्चे को वैक्सीन पूरे लगे हैं, टीके लगे हैं इसको पूरे। तो बच्चे को जो वैक्सीनेशन हिस्ट्री है वो क्लियर है। जो डीपीटी बूस्टर है वो भी लगा हुआ है। तो जिसमें जो डीपीटी में जो पार्टूसिस है, पार्टूसिस जो है एक प्रकार का वूपिंग कफ होता है, कुकर खांस होती है। तो उसकी हम बात करें तो उसमें एक पर्टिकुलर खांसते खांसते एक पर्टिकुलर हुक साउंड आती है। तो यहाँ पे बच्चा बड़ा ही जो है जो सीवियर इलनेस हमें इसमें देखने को मिलती है। तो पार्टूसिस का जो डिजीज है वो बॉर्डेडेला पार्टूसिस से होता है, जो एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। और ये जो इन्फेक्शन है आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रभावित करता है। लेकिन अभी हम रेस्पिरेटरी सिस्टम की भी हमने एग्जामिनेशंस करी हैं, जिसमें इसका चेस्ट क्लियर आ रहा है और हार्ट जो साउंड है वो प्रॉपर आ रही है। साउंड S1 S2 आपको इजीली ऑडिबल हो रही है। हार्ट रेट की हम बात करें तो 100+ इसमें बच्चे में आपको देखने को मिल रही है। और इसका जो टेम्परेचर है मैं इसको देखने की कोशिश करता हूँ। ठीक है बेटा, छोड़ो अभी। तो इसकी जो हम टेम्परेचर यदि मैं देखता हूँ तो टेम्परेचर इसमें जो है फीवर जो है 101 से भी प्लस आ रहा है, आप इसमें इजीली देख सकते हैं। तो बच्चा अभी भी फीवर से ग्रसित है। तो काफी अच्छा इसमें जो है 100.4 फ़ारेनहाइट डिग्री का टेम्परेचर आ रहा है। खांसी कितनी बार आ रही है दिन में? बहुत ज्यादा, 5-6 बार आ रही है। उल्टी कितनी बार कर देता है? जब भी खांसता उल्टी कर देता है। उल्टी के साथ में कभी आपने देखा कि कफ सा आया, कोई चिकना सा ऐसा कोई कभी कभी आता है? उल्टी कितनी बार कर देता है? उल्टी तो बार खाओ पिए तो गेल कर, मतलब ये इनका कहने का मतलब है कि जब भी बच्चा फीडिंग करता है तो फीडिंग के आफ्टर कुछ मिनट के बाद में ही तो बिस्कुट खाओ तो हाँ, तो किसी प्रकार के जो भी डाइट ले रहा है, चाहे वो मिल्क ले रहा है, बिस्किट ले रहा है, ब्रेड ले रहा है, उसके बाद में बच्चा वोमिटिंग कर रहा है। और बच्चे की आप स्थिति आप देख रहे हैं कि बच्चा डल हो रहा है, वेट भी इसका डिक्रीज हो रहा है। एक बार हम इसका वजन ले लेते हैं। आओ बेटा इधर आओ, वेटिंग मशीन पे आओ, वेट लेते हैं। तो कितने साल का ये आपका बच्चा जो है? 4 साल का है। और ये जो बच्चा है इसका नाम रियान है। वेट आ रहा है 10 किलो है। तो आप देख सकते हैं कि बच्चे का वजन जो है 10 किलो है। तो 4 साल के जो बच्चे का जो वजन है वो उस हिसाब से देखा जाए तो काफी कम वजन है। 10 किलो जो वजन है लगभग 1 साल के बच्चे में ही हो जाना चाहिए। तो ये जो बच्चा है हम देख पा रहे हैं, ये जो बच्चा PM का भी है। आ जाइए वापिस, आ जाइए बेटा। प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन है, बच्चा माल न्यूट्रिशन से भी प्रभावित है। तो बच्चे का जो वेट है ओनली 10 kg है। और इन दिनों में बच्चे का वेट और डिक्रीज हुआ है। बच्चे का थोड़ा सा डिहाइड्रेशन जैसा भी फील हो रहा है, क्योंकि बच्चा काफी बार वोमिटिंग कर चुका है और तो उसके कारण ये सब चीजें आपको देखने को मिल रही हैं।
तो जो भी हमने एग्जामिनेशन किए हैं, जीसी जो है जनरल कंडीशन है इसकी फेयर है, टेम्परेचर जिसका बढ़ा हुआ है, हार्ट रेट की हम बात करें तो हार्ट रेट भी इसके 100 प्लस आ रही है, रेस्पिरेशन रेट इसकी नॉर्मल है। अभी इस समय जो है इस वूपिंग कफ का एपिसोड नहीं है, बच्चा अभी थोड़ी देर पहले ही वोमिटिंग करके आया घर से, इसलिए इसको भी खांसी का नहीं है। इस डिजीज का यही पैटर्न होता है कि जब उसको खांसी आती है बाहर, जैसे हमारी ओपीडी के बाहर ही इस बच्चे ने वोमिटिंग करी है, जैसा कि गार्जियन बता रहे हैं। तो अभी इसको जो है इसका जो एपिसोड है चला गया, तो पर्टिकुलर जो एक एपिसोड है पर्टिकुलर टाइम विशेष से ही आता है, उसके बाद में जैसे ही बच्चे को वोमिटिंग हो जाती है उसके बाद में उसकी खांसी शांत हो जाती है। अब इसके हम इन्वेस्टिगेशंस की हम बात करें, इस प्रकार के जो बच्चे हैं हम उसको एक बार इन्वेस्टिगेशंस करवा रहे हैं, सीबीसी और चेस्ट एक्सरे के लिए मैं एडवाइज कर रहा हूँ, और उसके बाद में हम इसके फॉलोअप में हम इसका ट्रीटमेंट करेंगे। तो अब इसका जो बच्चों का इसका इलाज कब से चल रहा है? मतलब आपने दवा कहाँ से ली इसकी? महिला से लिए, तो अंग्रेजी दवाई लिए? हाँ, तो बच्चे को अंग्रेजी दवाई दी गई है, ये एलोपैथिक ड्रग्स दी गई है, महिला और बगरू से आपने दवा ली है, लेकिन अभी भी कोई सुधार नहीं है। तो हम ये आपको आज ट्रीटमेंट लिखते हैं, बच्चे की तबीयत में सुधार हो जाएगा, हम आयुर्वेदिक मेडिसिन इसको देंगे। ठीक है, तो बच्चा जो है आपके सामने जिसका नाम रियान है, महिला से आए हैं और 4 साल का है, मेल चाइल्ड है। ठीक है, थैंक यू।